हेलो एवरीवन, मैं हूं अंशुमन। वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। मैं और नीलेश आज जा रहे हैं मे फेयर का टूर वूर नहीं देने जा रहे हैं। एक्चुअली देयर इज़ अ म्यूज़िकल कॉन्सर्ट, वहाँ पे हम जा रहे हैं। साउंड चेक वगैरह होगा, उसको ज़रा देख के आएंगे टू गेट गुड आइडिया अबाउट साउंड चेक्स। एंड वहाँ कुछ स्पेशल लोगों से मैं मिलवाऊँगा जो कि बहुत इम्पोर्टेंट है हमारे म्यूज़िक लाइफ में, है ना? Yes, of course. So stay tuned in the video। आगे आप देखो, पता चलते जाएगा और फिर मैं वहाँ पे पहुँच के उन लोगों से मिलवाऊँगा। So stay tuned in the vlog। Now let's go। So guys, we are near Mayfair now and as usual हर दिनों की तरह बारिश हो रहा है और पता है यार बारिश कब रुकेगा। अब तो यार फेड अप लग रहा है। एंड कॉन्सर्ट है, एक रॉक कॉन्सर्ट। हम लोग बस साउंड चेक्स वगैरह देखेंगे और फिर उन ख़ास लोगों से भी मिलवाऊंगा मैं आपको। सो बस अभी हम पहुंचने वाले हैं और आप देख सकते हो इट्स रेनिंग हियर इन राउरकेला। चलते हैं अब मे फेयर के अंदर। बारिश छूट नहीं रहा है एंड वी हैव रीच्ड मेफेयर का पार्किंग। अब एक फनी चीज़ ये हो गया कि भाई साहब कार लेके आए मगर वो रेनकोट लेके आए, छतरी लेके नहीं आए, है ना? रेनकोट पहन के जाऊंगा ना, मस्त एक तो एक अम्ब्रेला है, उससे काम चला लेंगे, कोई बात नहीं है ना? क्योंकि मेरे ख्याल से बिना छतरी का वी कैन नॉट स्टेप आउट। ऐसे में भी बहुत हैवी कोल्ड एंड कॉफ से मैं निकला हूँ, यही बारिश के मौसम की वजह से ही हुआ था। तो अब मैं रिस्क नहीं ले सकता, आगे बहुत सारे शोज़ भी है। सो अब चलते हैं डायरेक्ट अंदर चल के मिलते हैं। So guys, this is the Tulip Lounge और यहाँ पे हम लोग पहुँच गए हैं। We will watch साउंड चेक देखेंगे हम, ताकि हमें भी ज़रा आइडिया हो जाए। And this is the Tulip Lounge of Mayfair, राउरकेला। बजाएगा भाई इंशाल्लाह इन फ्यूचर। भाई तेरे को इलेक्ट्रिक गिटार बजाना है, नॉट बेस। सीखने में क्या सब बजाएगा, है ना? ज्ञान रहना चाहिए, राइट। नॉलेज नेवर फेड्स। कोई भी एज में कोई भी नॉलेज ले सकता है। इनसे मिलाना है आपको, थोड़ी देर में मिलेंगे। हाँ एक मिनट पर check column check out of focus पूरा रिलीज होगा। reverb is vocal check column check column check check column check column check। हेलो देर आ गया असम।
सो अब मिलाता हूँ एक ख़ास इंसान से, वो है दीपक भैया। खास इंसान नहीं कोई खास इंसान नहीं है। ना। बोलो क्या तुम्हारा ब्लॉग है, थोड़ा हमको भी थोड़ा तुम इंट्रोडक्शन। तो एक्चुअली दीपक भैया है मेरे गुरु, जिनसे मैंने म्यूज़िक सीखा, गिटार सीखा। मैं तो सिर्फ भैया हूँ। भैया गुरु सर है, जो भैया के पापा है। तो अब भैया से जानते हैं अबाउट म्यूज़िक इंस्टीट्यूट, इनका जो है उसके बारे में डिटेल्स जानते हैं। सो स्ट्रिंग्स थ्योरी हम लोग म्यूज़िक स्कूल का नाम है, बसंती कॉलोनी में सिचुएटेड है, राजस्थान सेवा सदन के पास। और हम लोग ज़्यादातर गिटार स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट्स पे ही हम लोग फोकस करते हैं। एंड ऑनलाइन भी इंस्टीट्यूट है हम लोग का, thestringstheory.in, एंड उसमें सिर्फ फोकस हम लोग करते हैं बिगिनर्स लोग के लिए, यूकेलेले एंड गिटार। एंड रिसेंटली हम लोग इंस्ट्रूमेंट मतलब स्पेशली गिटार एंड यूकेलेले एंड एक्सेसरीज सेल भी कर रहे हैं। एंड सिर्फ स्टूडेंट्स पे ही हम लोग बिगिनर्स पे ही फोकस कर रहे हैं। और बाकी जिसको भी जो मतलब इशू होता है, दिक्कत आता है म्यूज़िक रिलेटेड, हम लोग से बेझिझक कांटेक्ट भी कर सकते हैं। कोई डाउट हो, कोई कंसल्ट चाहिए हो, कोई भी इशू हो, मेरे को DM या व्हाट्सएप मतलब कर सकते हैं। सो कोई इशू नहीं उसमें। सो दैट्स इट, दैट्स द स्मॉल इंट्रोडक्शन ऑफ माय म्यूज़िक इंस्टीट्यूट। यस, और आपको तो वीडियो के थ्रू पता चला ही होगा कि कितना भयंकर प्ले करते हैं। ना कुछ भयंकर नहीं करते हैं, छोटा मोटा कर ये लेते है, हैं। आप इनके बैंड मेंबर से मिलते हैं। मेरे बैंड मेंबर्स कोलकाता से हैं बेसिकली। रेयन वोकलिस्ट, बेटा रेयन, ये है रेयन, ओके, यस। वो हमारे ड्रमर है, हेलो। एंड वो हमारे कीबोर्ड प्लेयर मिस्टर आनंद भैया, और हमारे जो सबके गुरु हैं वो ये गॉडफादर वो है सर, है ना। और ये है मैं, ये है नीलेश। ये दोनों मेरे पुराने स्टूडेंट्स हैं। Yes. मेरे पहले स्टूडेंट्स हैं। सो ये हमारे पिताश्री हैं, ओके, एंड बेसिस्ट हमारे बैंड के। यस। एंड नोन फॉर डुअल इंस्ट्रूमेंट्स, ऑल इंडिया रेडियो आर्टिस्ट भी हैं, मैंडोलिन भी सिखाते हैं, स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट में स्पेशलिस्ट है। सो कोई भी इशू, कोई भी कुछ भी सीखना हो तो इसको इनसे इन्हें कंसल्ट करें। और ये है हमारे गुरु। सो यस, सो गाइज ये है मे फेयर। किसी दिन आऊँगा, मैं अच्छे से कवर करूँगा। सो गाइज ये था मे फेयर, अब होने वाला है कॉन्सर्ट, बट हम निकल रहे हैं। हम स्पेशली आए थे टू चेक एंड गेट आइडिया अबाउट द साउंड चेक फ्रॉम माई टीचर्स, जिनसे आपने ऑलरेडी ब्लॉग के थ्रू मिला। अब नीलेश बता क्या क्या सीखने मिला। पहली बात तो क्या सीखने मिला, बहुत कुछ सीखने मिला ऐसे देखा जाए तो। यस, जैसे कंसिस्टेंसी, सीरियसनेस, वो तो है, लेकिन उससे ज़्यादा वो तो गेन हो जाएगा। बट मेन चीज़, बट हम लोग है सीरियस है। हाँ वो तो है। जैसे कि मतलब कौन सा चीज़ क्या बढ़ाना है, कौन सा पार्ट बढ़ाना है, ठीक है, कौन सा क्या चाहिए, ठीक है, बेस चाहिए, ट्रेबल ज़्यादा चाहिए, साउंड किस तरह से मतलब स्वीट सुनाई देगा, एडजस्ट करना है साउंड, मिक्सिंग जो बोलते हैं। हाँ, फिर उसके बाद कोऑर्डिनेशन, ठीक है, मतलब ऑन स्टेज, ठीक है, ऑन स्टेज वो लोग ऑन द स्पॉट कोऑर्डिनेट कर रहे थे, कैसे ना, हाँ, तुरंत चेंज कर रहे थे, बिना प्रैक्टिस के, दूसरे के साथ ऐसे देख के ऑन स्पॉट हो रहा था। ऑन स्पॉट देख के ये मतलब डिसाइड कर रहे थे ये वाला गाना यहाँ पे रुकना है, मतलब। और वो लोग का भी कोऑर्डिनेशन नहीं रहता था कि मतलब वो ये बजा रहा है तो मेरे को कौन सा ये बजाना है, तो सो दैट कि उसके साथ मैच करेगा और अच्छा भी सुने देगा। और कोई मतलब राइट अच्छा भी सुने, क्योंकि मैच तो कर जाएगा कॉर्ड्स, हाँ, बट देन बीट्स, टेम्पो, स्ट्रमिंग मैटर्स, है ना। तो गाइज बड़ा बनने के लिए बड़ों से सीखना पड़ता है, और हम लोग नौसिखिए बैंड से नौसिखिए लोग सीख रहे हैं। तो वही, अगर बड़ा बनना है तो बड़ों से जाके सीखो, यू विल गेन अ लॉट। तो वो एक्चुअली हमारे गिटार सर है जिनसे हमने सीखा था। यस, और ये उनका म्यूज़िक इंस्टीट्यूट है, द स्ट्रिंग्स थ्योरी। सारा कुछ डिस्क्रिप्शन में मैंने डिटेल्स डाला हुआ है, यू कैन गो एंड चेक आउट। बाकी व्लॉग आई होप आपको अच्छा लगा होगा। मैं व्लॉग को यहीं पे एंड करता हूँ।
सी यू इन माई नेक्स्ट व्लॉग. टिल देन बाय बाय एंड टेक केयर. और वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें. बाय, सी यू.